हटो यहाँ से, सफाई करनी है। एक तो ना तू ये ऊंची आवाज में चिल्ला के बात मत किया कर, तेरी आवाज मेरे कानों में चुभती है बहुत। आज से बाद में ना आपको मेरी आवाज ही नहीं सुनाई देगी। क्यों, गूंगी होने वाली हो क्या? मैं गूंगी नहीं, लेकिन आज के बाद आपको सुनाई देना बंद हो जाएगा।